इस वीडियो में बताने वाले कि आप साउंड इफ़ेक्ट फनी वाले कैसे डाउनलोड कर सकते हैं। तो आपको सबसे पहले क्रोम को ओपन कर लेना है और यहाँ पर सर्च करना है myinstant.com। जैसा कि यहाँ पर आ गया है लिखा, तो इस पर क्लिक करेंगे myinstant.com और पहली वेबसाइट को आपको क्लिक करना है माई इंस्टेंट्स। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे आपके सामने बहुत से फनी साउंड इफेक्ट शो होने लगेंगे। तो यहाँ से आप आसानी से डाउनलोड कर सकते हैं फनी साउंड इफेक्ट। वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कर लें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें ऐसे ही न्यू वीडियो के लिए। जय जय।